Now we'll study management as an art और साइंस और प्रोफेशन। हम देखेंगे कि क्या मैनेजमेंट एक आर्ट है या नहीं है, क्या मैनेजमेंट एक साइंस है या नहीं है, क्या मैनेजमेंट एक प्रोफेशन है या नहीं है। तो एक एक करके हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं मैनेजमेंट इज अ आर्ट और नॉट। तो क्या मैनेजमेंट एक आर्ट है या नहीं है। देखिए इस तरफ मैंने कुछ मैनेजर्स के फोटोग्राफ्स लिख डाले हुए हैं। कुमार मंगलम बिरला हैं, राहुल बजाज हैं, मुकेश अंबानी हैं, बड़े मैनेजर्स हैं, बहुत सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स हैं इंडिया के। यहाँ कुछ आर्टिस्ट्स हैं, मिस्टर ए आर रहमान है, मिस्टर मकबूल फिदा हुसैन है, शाहरुख खान साहब हैं। तो ये लोग कुछ आर्टिस्ट्स हैं। अब मैनेजर्स और आर्टिस्ट्स क्या एक जैसे होते हैं? सबसे पहले हम समझते हैं कि आर्ट क्या होता है। डेफिनेशन ऑफ आर्ट: skillful and personal application of existing knowledge to achieve desired result। तो अगर कोई व्यक्ति स्किलफुल है, साथ ही वो अपने नॉलेज की पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन कर रहा है, ठीक है, तो वो डिजायर्ड रिजल्ट्स को अचीव कर सकता है। देखिए सब लोग सीख के आते हैं, लेकिन सबका करने का तरीका अलग अलग होता है। फॉर एग्जाम्पल दो एक्टर्स के मैं नाम ले लेता हूँ, से अमिताभ बच्चन है और से धर्मेंद्र है। दो अलग अलग एक्टर्स हैं। अगर एक ही रोल उनको दोनों को अलग अलग ऑफर किया जाए, तो उन दोनों की जो एप्लीकेशन होगी वो अलग अलग होगी। अमिताभ बच्चन का अपना एक अलग स्टाइल है काम करने का, धर्मेंद्र का एक अलग स्टाइल है, लेकिन दोनों का अल्टीमेटली जो एम होता है वो क्या होता है? उस रोल को प्रॉपरली हैंडल करना। तो आर्ट क्या है? स्किलफुल एंड पर्सनल एप्लीकेशन ऑफ एग्जिस्टिंग नॉलेज। आपका जो भी एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसको स्किलफुली यूज करना, साथ ही उसमें आपकी इस तरीके से काम करना कि आपकी अपनी पहचान भी नजर आए। दिस इज आर्ट। फीचर्स ऑफ आर्ट: आर्ट के तीन फीचर्स यहाँ पर हैं: पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन ऑफ पर्सनल नॉलेज, एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज, प्रैक्टिस इन क्रिएटिविटी। अब इन तीनों फीचर्स को एक एक करके मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। पहला है एप्लीकेशन ऑफ पर्सनल स्टाइल। ठीक है, ईच आर्टिस्ट हैज हिज ओन स्टाइल एंड अप्रोच टुवर्ड्स द जॉब। हर एक जो आर्टिस्ट होता है उसका अपना एक काम करने का तरीका होता है और वो उस काम को उस तरीके से करता है। फॉर एग्जाम्पल टू डांसर्स, टू एक्टर्स विल ऑलवेज डिफर इन रिप्रेजेंटिंग द सेम आर्ट। फॉर एग्जाम्पल दो डांसर्स हैं और सेम स्टेप्स दोनों को दे दिए जाए, या दो एक्टर्स हैं सेम रोल दोनों को दे दिया जाए, तो उन दोनों का वो करने का तरीका अलग होगा। यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे बताया गया है, शाहरुख खान है, आमिर खान है, दोनों को अगर एक ही रोल दे दिया जाए तो वो दोनों उसको अपने अपने अलग तरीके से करेंगे। Practical knowledge: to become a good singer, a person may not only be knowing different ragas and instrument, but also different pitch variety to use them appropriately। कहा गया है कि किसी व्यक्ति को एक अच्छा सिंगर बनने के लिए न सिर्फ रागों का या इंस्ट्रूमेंट्स का अनुभव होना चाहिए, बल्कि साथ ही उसके साथ उसकी अलग अलग पिचेस पे गाना या अलग अलग वेराइटीज को ट्राई करना भी जरूरी है। तो प्रैक्टिकल नॉलेज इज वेरी इंपॉर्टेंट। एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज: अच्छा अब आप देखिए जैसे डांस है, म्यूजिक है, या कोई भी लिटरेचर भी है, तो ये बेसिकली इसका लिटरेचर बहुत अच्छे से अवेलेबल है। अगर आप कोई डांस लर्न करना चाहते हैं तो उसको सिखाने वाले काफी सारे लोग हैं और उसका लिटरेचर मौजूद है, किस तरीके से स्टेप्स होते हैं, क्या होता है। म्यूजिक सिखाने के लिए लिटरेचर है। ठीक है। प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी: every artist has a component of creativity which requires intelligence, imagination and constant practice। क्रिएटिविटी क्या होता है? उसी काम को कुछ अलग तरीके से करने को क्रिएटिविटी कहते हैं। तो अलग अलग आर्टिस्ट्स में क्रिएटिविटी होती है। अब क्रिएटिविटी किस चीज के ऊपर डिपेंड करती है? आर्टिस्ट की इंटेलिजेंस के ऊपर, उसकी इमेजिनेशन के ऊपर, और कितना वो प्रैक्टिस करता है। यहाँ पर एक फोटोग्राफ बना हुआ है, सोनू निगम है, बहुत अच्छे सिंगर है, बहुत ही वर्सेटाइल सिंगर है। आप इनसे क्लासिकल गवा लीजिए, आप इनसे पॉप गवा लीजिए, आप इनसे किसी भी टाइप के सॉन्ग्स गवा लीजिए। इतना इनने प्रैक्टिस किया है या इनका इतना अच्छा इमेजिनेशन है या नॉलेज है, जिसकी वजह से ये बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं। लेट्स सी वेदर मैनेजमेंट इज एन आर्ट और नॉट। तो आर्ट के क्या क्या कंपोनेंट्स थे वो हमने डिस्कस कर लिए। अब हम देखते हैं कि क्या मैनेजमेंट आर्ट है या नहीं है। सबसे पहला जो फीचर था आपके आर्ट का, एप्लीकेशन ऑफ पर्सनल स्किल।
टू मैनेजर्स यूज theoretical knowledge of management in totally different way like singers or two painters. देखिए मैनेजर्स जो भी होते हैं वो भी कहीं ना कहीं अपनी एजुकेशन लेकर आते हैं। अब दो मैनेजर्स हैं, एक ही इंस्टीट्यूट से दोनों ने एमबीए किया है, लेकिन जब वो उसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेबिलिटी करेंगे तो वो अपने हिसाब से करेंगे, दोनों का तरीका अलग अलग होगा। Like in any art, in management too, a manager applies his acquired knowledge in a personalized and a unique manner. उन दोनों का उस नॉलेज को अप्लाई करने का तरीका अलग अलग होगा। Students of management also apply these principles differently depending on how creative they are after long practice. तो मैनेजमेंट के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो भी यही करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई एक सिचुएशन आ गई मैनेजर के सामने कि उनकी सेल्स डाउन हो रही है। अब मैनेजर्स को मालूम है कि सेल्स डाउन होगी तो उनको क्या करना चाहिए, लेकिन उसी की एप्लीकेबिलिटी अलग अलग हो सकती है। एक मैनेजर कह सकता है कि पेपर एडवर्टीजमेंट बढ़ा दो, दूसरा मैनेजर हो सकता है वो ये कह दे कि हम डिजिटल मार्केटिंग करेंगे। तो नॉलेज दोनों का सेम है लेकिन एप्लीकेशन उनकी इंटेलिजेंस के ऊपर डिपेंड करती है। तो यहाँ पर पहला पॉइंट है, क्या मैनेजमेंट में ये चीज होती है जो आर्ट में होती है, तो हमारा जवाब है यस, एप्लीकेशन ऑफ पर्सनल स्किल मैनेजमेंट में होती है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी। क्या मैनेजमेंट में प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी होती है आर्ट जैसी? Based on continuous practice and creativity. Like any other art, a manager, after studying various situation formulations, formulates his own theories for use in a given situation. This gives rise to different styles of management. अब जो मैनेजर होता है जब वो काफी अनुभव हो जाता है उसको सिचुएशंस को हैंडल करते करते, तो वो अपना एक तरीका डेवलप कर लेता है, उसका एक तरीका होता है जिससे वो मैनेज करता है। Management satisfies this criteria as a manager gains experience through regular practice and becomes more effective. जैसे कि कोई सिंगर है, वो बार बार प्रैक्टिस करके करके अपनी आवाज को बेहतर बना लेता है, उसी तरीके से कोई मैनेजर्स है वो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते करते एक्सपीरियंस लेके अपने आप को बहुत अच्छा मैनेजर बना सकता है। तो फिर से ये जो पॉइंट है प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी आर्ट का मैनेजमेंट पर भी एप्लीकेबल होता है। नेक्स्ट पॉइंट है एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज। जैसा कि मैंने बताया था आर्ट में थियोरेटिकल नॉलेज होता है। आप चाहें तो रागास के ऊपर बहुत सारा लिटरेचर अवेलेबल है, इंस्ट्रूमेंट्स को कैसे प्ले किया जाता है उसके ऊपर है। एक्टिंग अगर आप चाहते हैं तो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा है जहाँ थियोरेटिकली सिखाया जाता है किस तरीके से एक्टिंग की जाती है। सिमिलरली अगर मैं बात मैनेजमेंट की करूं, एज एन आर्ट एंड मैनेजमेंट टू देयर इज अ लॉट ऑफ लिटरेचर अवेलेबल। पूरे पूरे कोर्सेज हैं, एमबीए की डिग्रीज हैं, अलग अलग ब्रांचेस में, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में, फाइनेंस में, मार्केटिंग में, एडवर्टीजिंग एंड सो मेनी थिंग्स। तो वो जो फीचर आर्ट का है वो यहाँ पर भी मैनेजमेंट पर एप्लीकेबल है। तो एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज यस मैनेजमेंट में है। तो हम कह सकते हैं, हमारा कंक्लूजन है, all the features of art are present in management। यानी आर्ट के जितने फीचर्स थे वो मैनेजमेंट में भी हैं। therefore management is an art of getting things done by others। तो हमारा कंक्लूजन क्या है? मैनेजमेंट एक ऐसा आर्ट है जिसमें दूसरों से काम करना सिखाया जाता है। तो यस मैनेजमेंट एक आर्ट है। अब हम देखते हैं कि मैनेजमेंट साइंस है या नहीं, whether मैनेजमेंट इज साइंस और नॉट। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि साइंस क्या होता है। Science is a systematized body of knowledge that explains certain general truths or operations of general laws। कह रहे हैं कि साइंस एक सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज है, यानी इसके अंदर जो नॉलेज है सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज किया गया है। दैट एक्सप्लेन सर्टेन जनरल ट्रूथ्स। तो कुछ जनरल ट्रूथ्स होते हैं उनको डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है कि अगर ऐसा है तो ऐसा क्यों है, या फिर ऑपरेशन ऑफ जनरल लॉज, जो जनरल लॉज हैं वो किस तरीके से ऑपरेट होते हैं। अब कुछ जनरल ट्रूथ्स हैं, हम रोज सुबह देखते हैं ईस्ट में सनराइज हो रहा है, तो वो क्यों हो रहा है इसका एक्सप्लेनेशन देता है साइंस। या कोई जनरल लॉज हैं कि ग्रेविटी है, ये एक जनरल लॉ है, आप पूरी दुनिया में कहीं भी चले जाइए आपको ग्रेविटी नजर आएगी, तो इसका ऑपरेशन कैसे होता है ये साइंस बताता है। So science is a systematized body of knowledge that explains certain general truths or the operation of general laws। Now features of science। साइंस के कौन कौन से फीचर्स हैं? पहला है इट इज बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन, दूसरा इट हैज यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी, तीसरा है सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज। ये तीन फीचर्स हैं, इनको एक एक करके हम समझते हैं।
पहला है बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशंस. सो these are developed through observation and then tested through repeated experimentation. तो साइंस के जो भी प्रिंसिपल्स हैं ये किस तरीके से डेवलप किए गए हैं? ऑब्जर्वेशन एंड देन टेस्टेड थ्रू रिपीटेड एक्सपेरिमेंटेशन. सबसे पहले तो ऑब्जर्व किया गया, अगर कोई फिनोमेना अकर हो रहा है तो वो उसको देखेंगे पहले और फिर उस पर रिपीटेडली एक्सपेरिमेंट करेंगे कि अगर ये हो रहा है तो क्यों हो रहा है. फॉर एग्जाम्पल, वाटर बॉइल्ड एट 100 डिग्री कन्वर्ट्स इनटू वेपर्स. किसी साइंटिस्ट ने पहली बार देखा कि 100 डिग्री पर जब वाटर बॉयल हो रहा है तो वाटर कन्वर्ट हो रहा है गैसियस फॉर्म में, यानी वाटर वेपर्स में. फिर उसको उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए, कई बार उसी चीज को दोहराया, हर बार एक ही रिजल्ट आया, तो उस चीज को एक प्रिंसिपल मान लिया गया. दिस इज बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन. सेकेंड, साइंस के बारे में कहा गया इट हैज यूनिवर्सल वैलिडिटी, यानी आप कहीं भी चले जाइए ये एप्लीकेबल होगा. एप्लीकेबिलिटी ऑफ साइंटिफिक रिजल्ट शोज सेम रिजल्ट अंडर गिवन कंडीशन. अगर कंडीशन सेम होंगी तो रिजल्ट हमेशा एक जैसा ही आएगा. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप हाइड्रोजन का एक एटम लीजिए H2 का और दो लीजिए आप ऑक्सीजन के, ठीक है, तो आपको जो रिजल्ट मिलेगा दैट विल बी H2O. यहाँ थोड़ा सा लिखने में गलती हो गई है. यहाँ एक हाइड्रोजन एटम है और दो ऑक्सीजन के एटम्स हैं, जब ये मिलते हैं तो H2O बनता है, यानी वाटर बनता है. यूनिवर्सल वैलिडिटी है, अगर सेम कंडीशंस रखी जाएं तो हर जगह पर यही होगा. सेकेंड है सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज. सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज यानी जो भी नॉलेज है यहाँ किसी रिसर्च के आधार पे बनाए जाते हैं. सो दीज प्रिंसिपल आर बेस्ड ऑन कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप. तो जो कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप होता है उसी के बेस पे प्रिंसिपल बनाए जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल, व्हेन मेटल्स आर हीटेड दे आर एक्सपेंडेड. जब भी मेटल को आप हीट करेंगे वो एक्सपैंड होगा. तो ये एक प्रिंसिपल कैसे बना? कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप की वजह से. अब हम चेक करते हैं कि क्या मैनेजमेंट में वो सारे तीनों फीचर्स हैं जो साइंस के हैं. पहला, बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन एंड ऑब्जर्वेशन. लाइक साइंस, मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स आर डिराइव्ड थ्रू ऑब्जर्वेशन एंड रिपीटेड एक्सपेरिमेंटेशन. जैसे साइंस के प्रिंसिपल्स बने हैं ठीक वैसे ही मैनेजमेंट के भी प्रिंसिपल ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंटेशन से बने हैं. However, since management deals with humans whose behavior is difficult to understand and are not capable of being accurately predicted, therefore management cannot be called an exact science or a social science. Management can be called an exact science or social science. अब कहा गया कि मैनेजमेंट जो है बेसिकली थिंग्स से डील नहीं करता है, बेसिकली ह्यूमन बिहेवियर से डील करता है. और ह्यूमन बिहेवियर को प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है. इसीलिए इसके जो रिजल्ट्स आते हैं वो रिपीटेड एक्सपेरिमेंटेशन में डिफरेंट आ सकते हैं. देयरफॉर इसी कारण से मैनेजमेंट जो है एग्जैक्ट साइंस नहीं है, इसको इनएग्जैक्ट साइंस कहा जाता है, या फिर इसको सोशल साइंस भी कहा जाता है, या इसको सॉफ्ट साइंस भी कहा जाता है. तो अगर मैं फर्स्ट फीचर की बात करूं तो यहां पर मैनेजमेंट और मैनेजमेंट में ये चीज एप्लीकेबल नहीं है जो साइंस में होती है. सेकंड जो फीचर था साइंस का वो था यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी. Principles of management, like principles of science, provide managers with certain standardized techniques that can be used in different situation. ये जो principles of management है, मैनेजमेंट के जो प्रिंसिपल बनाए गए हैं ये साइंस के जैसे ही बनाए गए थे, लेकिन इसका जो यूज है अलग अलग सिचुएशन में वो कैसे करना है. However, since the principles of management have to be modified according to given situation, their application and use is not universal. तो ये जो प्रिंसिपल्स बनाए गए हैं इनको अलग अलग सिचुएशन के हिसाब से मॉडिफाई करना पड़ता है, इसीलिए ये यूनिवर्सल नहीं है. यानी इनको जैसा बनाया गया था वैसा का वैसा ही एप्लीकेबल नहीं किया जा सकता, इनकी एप्लीकेशन अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग तरीके से करनी पड़ती है. सो दिस फीचर ऑफ साइंस is not fully present in the management. So universal applicability भी मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स में नहीं होती है, साइंस के प्रिंसिपल्स में होती है. तो यहां पर भी दोनों एक जैसे नहीं है. थर्ड जो फीचर था दैट वाज सिस्टमैटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज. लाइक साइंस, मैनेजमेंट इज अ सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज विद इट्स ओन थ्योरीज एंड प्रिंसिपल्स. तो जैसे साइंस में होता है वैसे ही मैनेजमेंट में भी एक नॉलेज की बॉडी है, यानी यहाँ पर थ्योरीज बनाई गई हैं, प्रिंसिपल्स बनाए गए हैं और इनको एक लंबे समय बनाया गया. दे आर डेवलप्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. ठीक है.
सो दिस फीचर ऑफ साइंस इज प्रेजेंट इन मैनेजमेंट। यहां पर मैं कह सकता हूं कि ये सिस्टमेटाइज बॉडी ऑफ नॉलेज वाला जो साइंस का फीचर है वो मैनेजमेंट में एप्लीकेबल है। तो तीन में से दो फीचर्स साइंस के मैनेजमेंट में नहीं है, लेकिन एक फीचर है। तो हमारा कंक्लूजन क्या बनता है, सुनिए। Management is not as exact as that of sciences as it deals with human beings which keep on changing and it is very difficult to predict their behavior accurately. तो मैनेजमेंट एक इनएग्जैक्ट साइंस है या सोशल साइंस है, ठीक है, क्यों? क्योंकि ये ह्यूमन बींग्स के बिहेवियर से डील करता है और ह्यूमन बींग्स के बिहेवियर को प्रेडिक्ट कर पाना, पता लगा पाना आसान नहीं है, इसलिए ये एग्जैक्ट साइंस नहीं है। साथ ही मैनेजमेंट एक सॉफ्ट साइंस है या फ्लेक्सिबल साइंस है, क्यों? बिकॉज इट्स थियोरीज एंड प्रिंसिपल्स आर प्रोड्यूस्ड may produce different results at different times and therefore it's a behavioral science। यहाँ पर कहा गया है इसके थ्योरीज और प्रिंसिपल्स को अगर आप अप्लाई करोगे तो अलग अलग सिचुएशन में वो अलग अलग रिजल्ट्स दे सकते हैं, इसीलिए इसको सॉफ्ट साइंस या फ्लेक्सिबल साइंस कहा जाता है। मैनेजमेंट इज अ प्रोफेशन और नॉट। चलिए अब हम देखते हैं कि मैनेजमेंट एक प्रोफेशन है या नहीं है। उसके लिए सबसे पहले बहुत जरूरी है कि हम ये जान लें कि प्रोफेशन क्या होता है। प्रोफेशन इंक्लूड दोज एक्टिविटीज which require special knowledge and skill to be applied by individuals. For example, lawyers, डॉक्टर्स। तो प्रोफेशनल्स या प्रोफेशन क्या होता है, वो सारी एक्टिविटीज जिसके लिए कोई स्पेशल नॉलेज चाहिए या फिर स्किल चाहिए। आपको पता है अगर किसी को लॉयर बनना है तो उसके लिए पहले उसको एलएलबी करना होता है, यानी बैचलर्स डिग्री करनी होती है लॉ में, जिससे कि उसको नॉलेज मिल पाता है उस फील्ड का। साथ ही उसमें स्किल भी होनी चाहिए, यानी जो बुकिश नॉलेज पर्सन ने गेन किया है उस नॉलेज को कैसे इम्प्लीमेंट करना, ये भी इसी का एक हिस्सा होता है। तो प्रोफेशन में स्पेशल नॉलेज की भी जरूरत है, साथ ही स्पेशल स्किल्स की भी जरूरत है, ठीक है। प्रोफेशन के फीचर्स क्या क्या होते हैं, देखिए 5 फीचर्स यहाँ पे डिफाइंड है। पहला है सर्विस मोटिव, दूसरा है वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज, तीसरा है एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट, चौथा है एसोसिएशन ऑफ प्रोफेशनल्स, पांचवा है रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। राइट, तो इनको एक एक करके हम समझते हैं होता क्या है ये। सर्विस मोटिव, द बेसिक मोटिव इज टू सर्व देयर क्लाइंट्स इंटरेस्ट एंड सोसाइटी बाय गिविंग बेटर सर्विसेज। तो जो भी प्रोफेशनल्स होते हैं उनका बेसिक मोटिव ये होता है कि उनके क्लाइंट का फायदा हो, साथ में सोसाइटी का भी फायदा हो। और ये कैसे हो सकता है, जब वो अच्छी सर्विसेज दे सके। फॉर एग्जाम्पल एक डॉक्टर की बात करें तो डॉक्टर का हमेशा इंटरेस्ट ये होना चाहिए कि उसका क्लाइंट कैसे हेल्दी रह सकता है, किस तरीके से सोसाइटी हेल्दी रह सकती है। या अगर मैं लॉयर की बात करूं तो लॉयर हमेशा ये चाहेगा कि कैसे उसके क्लाइंट को वो केस जितवा सके और समाज में या सोसाइटी में हमेशा लोग लॉ का पालन करें। तो ये प्रोफेशन में सर्विस मोटिव होता है, यानी इनका जो इंटरेस्ट होता है बेसिकली सर्विस प्रोवाइड करना होता है। well defined body of knowledge, all professions are based on well defined body of knowledge, ठीक है, that can be acquired through instructions। तो ये जो well defined body of knowledge है यही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, यानी कहीं ना कहीं कोई थियोरेटिकल नॉलेज है जो इन लोगों को मिलता है, साथ ही ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस गेन करते हैं जिसको ये एक्वायर कर पाते हैं इंस्ट्रक्शंस के थ्रू। यानी जब कोई समझाता है किसी चीज को तो वो चीज समझ में आ जाती है। नेक्स्ट है एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट। कोड ऑफ कंडक्ट मतलब होता है कि किस तरीके से बिहेव करना है। तो हर एक प्रोफेशन के अंदर कोई ना कोई एक कोड ऑफ कंडक्ट होता है, ठीक है। जैसे लॉयर्स का कोड ऑफ कंडक्ट कैसे होगा ये कौन डिसाइड करता है, बार काउंसिल ऑफ इंडिया। डॉक्टर्स का कोड ऑफ कंडक्ट कैसा होगा, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन। इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया डिसाइड करता है चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का बिहेवियर किस तरीके से होना चाहिए। तो जैसे जो भी प्रोफेशंस होते हैं उन सब की कोई ना कोई एसोसिएशन होती है। ऑल प्रोफेशनल्स आर रिक्वायर्ड टू हैव एफिलिएशन फ्रॉम प्रोफेशनल एसोसिएशन। अगर किसी भी व्यक्ति को डॉक्टर बन के प्रैक्टिस करना है इंडिया में तो उसको इंडियन मेडिकल एसोसिएशन से परमिशन लेनी पड़ेगी। किसी भी व्यक्ति को अगर लॉ की प्रैक्टिस करना है इंडिया में तो उसको बार काउंसिल से परमिशन लेनी पड़ेगी। किसी व्यक्ति को एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रैक्टिस करनी है
तो उसको ICAI जो होता है, जो इनकी ऑर्गेनाइजेशन है, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया, इनसे ही उनको परमिशन लेनी पड़ती है। यानी सिर्फ LLB की डिग्री करने से कोई लॉयर का काम नहीं कर सकता, सिर्फ CA की सर्टिफिकेट मिलने से कोई CA नहीं बनता। आपको जो इनकी प्रोफेशनल एसोसिएशन है, उससे एक सर्टिफिकेट मिलता है, तभी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये जो एसोसिएशंस हैं, यही इन लोगों के लिए कोड ऑफ कंडक्ट भी बनाती हैं। ठीक है। नेक्स्ट है रेस्ट्रिक्टेड एंट्री। तो ये जो प्रोफेशनल फील्ड होती है, इसमें रेस्ट्रिक्टेड एंट्री होती है, यानी हर कोई इसके अंदर एंटर नहीं कर सकता। द एंट्री टू अ प्रोफेशन इज रेस्ट्रिक्टेड थ्रू एक्वायरिंग एन एजुकेशनल डिग्री। तो अगर आपको किसी प्रोफेशन में एंटर करना है, तो उसकी एजुकेशनल डिग्री आपके पास होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको डॉक्टर बनना है तो आपको MBBS की डिग्री होना चाहिए। अगर आपको लॉयर बनना है तो LLB की डिग्री होना चाहिए। तो इसके अंदर एंट्री रेस्ट्रिक्टेड है उन लोगों के लिए, सिर्फ जिन लोगों ने ये डिग्रीज नहीं ली है। बाकी जिनने डिग्री ली है वो ये काम कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि मैनेजमेंट एक प्रोफेशन है या नहीं है। मैनेजमेंट नॉट कंसिडर्ड अ फुल फ्लैजेड प्रोफेशन लाइक लॉ और मेडिसिन। मैनेजमेंट को लॉ या मेडिसिन की तरह एक प्रोफेशन कंसीडर नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है? बिकॉज नॉट ऑब्लिगेटरी फॉर रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन और मेंबरशिप इज नॉट कंपल्सरी टू प्रैक्टिस अ मैनेजमेंट। यदि किसी भी व्यक्ति को मैनेजर बनना है, तो उसके लिए उसको कोई सर्टिफिकेट या रजिस्ट्रेशन नहीं मिलता है। नेक्स्ट है नॉट सब्जेक्ट टू एनी फॉर्मल कोड ऑफ कंडक्ट। ना ही मैनेजर्स के लिए कोई फॉर्मल कोड ऑफ कंडक्ट बनाया गया है कि किस तरीके से उनको बिहेव करना चाहिए। तो यहां भी प्रोफेशन में और मैनेजमेंट में एक डिफरेंस आ जाता है। नो प्रेस्क्राइब्ड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। इंडिया के अंदर कोई भी मैनेजर बन सकता है, उसके लिए कोई मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस नहीं है। Anyone can be called a manager irrespective of the educational qualifications possessed। तो यहाँ पर कहा है कि आपकी क्वालिफिकेशंस कुछ भी हो, आप मैनेजर बन सकते हैं। तो यहाँ पे फिर प्रोफेशन में और इसमें डिफरेंस आ जाता है। मैनेजमेंट में प्रोफेशन के लिए कोई एक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, जबकि मैनेजमेंट के लिए कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं है। यहाँ पर जो मोटिव होता है वो होता है प्रॉफिट मोटिव। ठीक है। द बेसिक पर्पज ऑफ मैनेजमेंट इज टू हेल्प द ऑर्गेनाइजेशन अचीव प्रॉफिट एंड नॉट सोशल वेलफेयर। हमने प्रोफेशन में क्या पढ़ा था? उनका जो मेन मोटिव होता है वो सर्विस मोटिव होता है, साथ ही सोशल वेलफेयर होता है। लेकिन मैनेजर्स का मोटिव क्या होता है? प्रॉफिट होता है, ना कि सोशल वेलफेयर। तो यहां पर फिर प्रोफेशन में और मैनेजमेंट में डिफरेंस आ गया। अब थोड़ी सी और आगे चल के बात करते हैं, क्या मैनेजमेंट प्रोफेशन बनने के रास्ते पर है? इज मैनेजमेंट बिकमिंग अ प्रोफेशन? यस, management is becoming a profession. This can be seen emerging trends in the business. मैनेजमेंट प्रोफेशन बनने के रास्ते पर है। आज की तारीख में अगर आप आसपास नजर डालें, तो आप देखेंगे ऑल बिग कंपनीज अपॉइंट प्रोफेशनल मैनेजर्स एट ऑल लेवल्स। जो भी बड़ी कंपनीज होती हैं, वो जो भी मैनेजर्स बनाते हैं, वो वेल क्वालिफाइड लोगों को बनाते हैं, जिनके पास मैनेजमेंट की डिग्रीज होती हैं। Many Indian companies take initiative to replace family members by professional managers। कई सारी कंपनीज जो है वो इनिशिएटिव ले रही हैं कि घर के लोगों से काम करवाने के बजाय जो लोग प्रोफेशनली उस काम को मैनेज कर सकते हैं, उनसे करवाएं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि मैनेजमेंट एक प्रोफेशन बनने के रास्ते पर है। ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। थैंक यू सो मच।